बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। QZ एसोसिएट से मैं हूं कमर शहजाद। इस वक्त मैं मौजूद हूं फैसल हिल्स में और आप हमारी वीडियोस देख रहे हैं आजकल यूट्यूब चैनल पे B&B टावर 3 के नाम से। आज हम इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको टावर 3 की जितनी भी कंस्ट्रक्शन हो चुकी है, कितने फ्लोर्स बनेंगे, ये सारी डिटेल इंशाल्लाह आपको देंगे। ये सामने जी आपका B&B टावर है, मैं इसकी बैक साइड पे खड़ा हूँ। ये इसका रोड है, सर्विस रोड है जो उसकी बैक साइड पे आएगा। फ्रंट पे भी आपको दिखाएंगे कि फ्रंट पे इसका मेन डबल रोड है और इस जो ये जिस जहाँ पे मैं खड़ा हूँ यहाँ से सर्विस रोड के बिल्कुल बैक साइड पे आपका एक और डबल रोड आ रहा है। ये अगर आप देखते हैं तो ये सारी ये भी कमर्शियल की लाइन है, इसके उस साइड पे भी डबल रोड है, दरमियान में सर्विस रोड है और इसमें ये एक कमर्शियल की ये लाइन आ जाती है, उसके बाद आपका मेन डबल रोड आ जाता है। तो चलते हैं जी B&B टावर 3 की कंस्ट्रक्शन के हवाले से आपको थोड़ी सी अपडेट दे दूं। ये जितनी कंस्ट्रक्शन आप देख रहे हैं ये 4 से 6 महीने की कंस्ट्रक्शन है। इसमें जो बेसमेंट है वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह लंटर उसका भी डल चुका है। इसके बाद ये ऊपर वाला जो फ्लोर है ये ग्राउंड फ्लोर आता है। ग्राउंड फ्लोर से ऊपर जो फर्स्ट फ्लोर है ये सारे हमारे फर्निश अपार्टमेंट हैं, ये सारे सोल्ड आउट हो चुके हैं। फर्स्ट फ्लोर पे हमारे फर्निश अपार्टमेंट आएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह सोल्ड आउट हो चुके हैं। ये नीचे बेसमेंट है, बेसमेंट में आपकी शॉप्स हैं। यहाँ पे कोई बंदा भी शॉप्स में इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो वो अपनी शॉप्स की लोकेशन देख सकता है। उस लोकेशन पे आके कि हमारी शॉप्स किस साइड पे बनेगी, कौन सी बनेगी, वो सारी आप देख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे ज़ैद तनवीर साहब हैं, उन्होंने एक शॉप्स ली है 178 स्क्वायर फीट की। तो ये उनकी शॉप है जी, 178 स्क्वायर फीट की ये शॉप आती है, ये उनकी शॉप है। तो इसी तरह जिन लोगों ने भी शॉप्स में इन्वेस्टमेंट करनी है वो आपके अपनी शॉप देख सकते हैं कि कौन सी शॉप है, क्योंकि यहाँ पे हम आपको फिजिकली जो प्रॉपर्टी अवेलेबल है वो आपको दे रहे हैं। फिजिकली आप इधर विजिट कर सकते हैं। ये सारा आपका बेसमेंट का एरिया है, यहाँ पे आपका कैश एंड कैरी बनेगा। मैंने आपको अपनी वीडियोस में भी बताता हूँ कि यहाँ पे कैश एंड कैरी बनेगा। यहाँ पे आपको रेंट पे लगाने की टेंशन नहीं है कि हमारी जो शॉप है उसको रेंट पे किस तरह लगाएंगे। यहाँ पे जो मैनेजमेंट है B&B टावर की, सैयद अब्दुल्ला शाह साहब, वो अपना कैश एंड कैरी बनाएंगे और इंशाल्लाह 2027 में वो एक्टिव भी हो जाएगा इंशाल्लाह। इसी तरह हम ग्राउंड फ्लोर पे चलते हैं। ग्राउंड फ्लोर पे आपकी जो शॉप्स हैं वो भी आपको दिखा देते हैं। ये फ्रंट की सारी शॉप्स हैं और ये सारी बैक की शॉप्स हैं, ठीक है। दरमियान में एक गैलरी है, उसमें थोड़ा सा डिवाइड करता है कि बैक साइड वाली और फ्रंट वाली शॉप्स को। तो ये सारा जी B&B टावर की बेसमेंट है, अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो चुकी है। कंस्ट्रक्शन की क्वालिटी आप देख सकते हैं कि ये अभी प्लस्तर नहीं हुआ। आप देखते हैं ये सिर्फ लंटर डला हुआ है और लंटर इतना खूबसूरती से डला हुआ है कि महसूस ऐसे होता है कि यहाँ पे जी उन्होंने प्लस्तर भी कर दिया, लेकिन जबरदस्त क्वालिटी है। अब्दुल्ला शाह साहब कहते हैं कि जी हमारी क्वालिटी और जितने भी कमर्शियल जो दूसरे बन रहे हैं उनके साथ आप कंपैरिजन करेंगे, जितना हम सरिया लगाते हैं लंटर पे इतना कोई और नहीं लगाता। तो इंशाल्लाह जी हम ग्राउंड फ्लोर पे चलते हैं। ग्राउंड फ्लोर पे आपको दिखाते हैं कि जी इसका फ्रंट कैसा है, इसकी बैक साइड पे कैसा है। ये सारा आप देख जो रहे हैं ये सारा आपका ग्राउंड फ्लोर है। ग्राउंड फ्लोर पे भी हमारी सारी शॉप्स हैं, रेडी हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं कि आपकी शॉप किस साइड पे आएगी। यहाँ पे भी क्वालिटी को मद्देनजर रखा गया है, बड़ा उसमें क्वालिटी अच्छी रखी गई है। लेंटर आप देख सकते हैं कि एक बेहतरीन किस्म की जो फिनिशिंग है वो आपको नजर आती है। यहाँ पे ये सारी जो शॉप्स हैं ये बड़ी शॉप्स हैं। इनका फ्रंट जो है वो आप मेन डबल रोड के ऊपर आता है, ये देख सकते हैं, ये मेन डबल रोड है। इसकी जो बैक वाली शॉप्स हैं ये सारी बैक वाली आएंगी। इसी तरह आप इसको फ्रंट का भी आपको व्यू दिखा देते हैं, फ्रंट पर कैसा व्यू। यहाँ पे जो फ्रंट की शॉप्स हैं वो महंगी हैं, बैक वाली सस्ती हैं। इसी तरह बेसमेंट में भी आपकी शॉप जो फ्रंट वाली हैं वो थोड़ी सी महंगी है और जो बैक वाली हैं वो थोड़ी सी सस्ती हैं। आपको थोड़ा सा फ्रंट का व्यू भी दे दें कि ये इसका फ्रंट आता है। इस वक्त जी हम फ्रंट पे आ गए हैं, B&B टावर के फ्रंट पे हैं और आप देख सकते हैं कि ये मेन डबल रोड है। तकरीबन में 200-250 फीट का ये मेन डबल रोड है। उसके ऊपर जी ये 2.5 कनाल का प्रोजेक्ट है जिसमें एक बेसमेंट है जहाँ पे आपकी कैश एंड कैरी बनेगा। ग्राउंड फ्लोर पे भी आपकी सारी शॉप्स हैं। फर्स्ट फ्लोर पे फर्निश अपार्टमेंट है जिसका लंटर और शटरिंग हुई हुई है। लंटर इसका अल्हम्दुलिल्लाह डल चुका है। जितनी कंस्ट्रक्शन है ये 4 से 6 महीने की कंस्ट्रक्शन है। फर्स्ट फ्लोर पे सारे फर्निश अपार्टमेंट हैं जो सोल्ड आउट हो चुके हैं। इसके बाद सेकंड, थर्ड, फोर्थ और 5, ये जो 4 फ्लोर है यहाँ पे आपको नॉन फर्निश 1 बेड और 2 बेड के अपार्टमेंट मिलते हैं। एक भाई ने क्वेश्चन किया था कि 3 बेड इसमें नहीं है, 3 बेड इसमें नहीं है। इसका थोड़ा सा मैप भी दिखा देता हूँ। ये मोरक्कन आर्किटेक्चर का ये इसका बनाया गया है। ये इसका सारा आर्किटेक्चर ये बनेगा। एविलेशन इसकी देख लें, इसका इस तरीके से ये सारा बनेगा।
सेकंड फ्लोर पे आपको जो अपार्टमेंट है वो आपको 15,000 पर स्क्वायर फीट के हिसाब से मिलेगा, जिसमें जो साइज है वो 550 स्क्वायर फीट है, 610 स्क्वायर फीट है, 660 स्क्वायर फीट है। ये आपके वन बेड अपार्टमेंट है। टू बेड का सिर्फ एक ही साइज रखा गया, 1100 स्क्वायर फीट का अपार्टमेंट है, 15,000 रेट रखा गया। अगर हम इनके सराउंडिंग में जितने भी अपार्टमेंट है, जितने भी प्रोजेक्ट बन रहे हैं, सब में देखते हैं कि तो वो रेट किसी का 16,000 है, किसी का 18,000 है, लेकिन यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह आपका 15,000 पर स्क्वायर फीट के हिसाब से यहाँ रेट रखा गया। अगर किसी भाई ने इसमें इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह इसके हवाले से जितनी भी डिटेल है वो सारी इंशाल्लाह आपको देंगे। जाते हुए आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें, ताकि जो भी वीडियो बनाए उनका नोटिफिकेशन लाजमी आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बतों और आपके प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया।